ClickOnCare.com। हेलो दोस्तों, मैं अंकिता क्लिक ऑन केयर से आज आपके लिए एक नया घरेलू नुस्खा लेके आई हूँ। तो आज का मेरा नुस्खा होने वाला है सर्दी और खांसी पे। पर सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारे आप इस वीडियो को एंजॉय कर सकते हैं। हमारा पहला नुस्खा है अदरक की चाय। अदरक की चाय को बनाना बहुत आसान है। आप पानी को खौलाएं, उसमें अदरक डालें और अच्छा से खौलने के बाद उसे छानें और पिएं। इसमें आप हनी या फिर मध भी मिला सकते हैं कि आप टेस्ट भी बेटर होगा और आपको अच्छा भी लगेगा। फिर उसके बाद है हल्दी का दूध। हल्दी का दूध आपके लिए बहुत हेल्दी है, आपके इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है, आपको फिट रखता है, आपके बॉडी में एनर्जी रखता है। इससे हमेशा रात को सोने से पहले पिए तो आपके इम्यून सिस्टम को अच्छा आएगा, आपका सर्दी और खांसी को भी जल्दी ठीक कर देगा। उसके बाद है नमक। काले नमक के पानी को खौलाएं और उससे गागल करें। अगर उससे आप गागल करेंगे तो आपके जो खिच है, जो आपका गले की खराश है, वो आपका ठीक कर देता है और आपको सर्दी और खांसी को जल्दी ठीक करता है। फिर आंवला भी बहुत अच्छा है। आप हर दिन एक आंवला को खाएं और आंवला आपका इम्यून सिस्टम बढ़ाता है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये आपके हर एक चीज़ या फिर हर एक बीमारी का में फ़ायदा करता है। उसके बाद है गर्म पानी। आप गर्म पानी पिए हर दिन। उठने के बाद आप गर्म पानी पिए। गर्म पानी खाली आपके थ्रोट या फिर आपको सर्दी खांसी के ठीक ना, आपके सबके ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप होप करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद है। अगर पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट करें। ClickOnCare.com, the largest online cosmeceutical, dermacare and nutrition store. Now on Android and